हेलो एवरीवन, वेलकम टू गवर्नमेंट कैरियर हब। आज मैं इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आई हूँ। जेकेएसएसबी स्टेनोग्राफर टाइपिंग रिज़ल्ट आउट हो चुका है, उसकी पीडीएफ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए सबके नाम। ये जो स्टेनोग्राफर का टाइपिंग टेस्ट हुआ था, ये हुआ था फरवरी को, और अब इसका रिज़ल्ट आ चुका है। इस रिज़ल्ट से अल्फ़ाबेटिकली इन सब के नाम दिए गए हैं बच्चों के। तो आप भी जाके जेकेएसएसबी की साइट पे जाके ये फ़ाइल डाउनलोड कर सकते हैं और अपने नाम को चेकआउट कर सकते हैं। एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। जो भी बच्चे पेपर की तैयारी कर रहे थे, जिनको इस टाइपिंग का बेसब्री से रिज़ल्ट था, आई थिंक इस रिज़ल्ट से जो हम देखते हैं कि कश्मीर के बच्चों ने काफ़ी बाजी मारी है इस बार, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कश्मीर डिवीज़न से, जो कि अच्छी बात है कि बहुत बच्चे आ रहे हैं इसमें, और करीब करीब 1608 बच्चा इसमें सेलेक्ट हुआ है। अब देखते हैं आगे फाइनल मेरिट लिस्ट में कितने बच्चों आगे बढ़ पाते हैं। लेकिन फ़िलहाल के लिए अपडेट ये है कि स्टेनोग्राफर का टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट आउट हो चुका है। तो आप भी जाके इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अल्फ़ाबेटिकली नाम है, तो इसमें कोई भी आप आइडिया नहीं लगा सकते कि किसके कितने मार्क्स है। वो तो सबको अपने अपने मार्क्स पता है और फाइनल में ही उसको पता चल पाएंगे। लेकिन जो मेजर अपडेट है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था फरवरी के बाद, तो ये अपडेट आया है। आई होप आपका आगे का जो इससे रिलेटेड है मैं आपको अवेयर करती रहूँगी। सो डू सब्सक्राइब दिस चैनल एंड गिव अ थम्स अप एंड कमेंट योर नेम इन द कमेंट सेक्शन। थैंक यू वेरी मच।